चीज़ दिखाता हूँ मैं। आइए, मेरे आगे रेड कलर की गाड़ी जा रही है ना, HR26, इसके साइड मिरर्स देखो, देख लिया, फोल्ड है। पिछले 20-30 किलोमीटर से मैं इस बंदे को देखे जा रहा हूँ। इससे इसकी गाड़ी के फोल्डर, दूसरा और दिखाता हूँ, ड्राइवर साइड वाला, भाई दोनों फोल्ड है यार। भाई कैसे चला रहा है ये गाड़ी, मतलब किसी को ठोक देंगे, मार देंगे और बाद में बोल देंगे कि तुम्हें देख के चलना चाहिए। भाई साहब, कोई